औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम। हमारा जो आज का नुस्खा है ये शरबत बांसा का नुस्खा है, जो अपने चैनल कमाल हिकमत के लिए पेश किया जा रहा है दोस्तों की खिदमत में। कमाल हिकमत चैनल के ऊपर हमारा ये दूसरा नुस्खा है और हमारे दूसरे चैनल के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा 108वीं वीडियो होगी। शरबत बांसा जो है इसमें सिर्फ 2 अज्जा शामिल हैं, जिसमें बरगे बांसा है। बरगे बांसा की मिकदार 1 किलो है और फिलफिल दराज की मिकदार जो है वो 10 ग्राम है। चीनी आपकी इसमें 2 किलो होनी चाहिए और इसके अलावा पानी आपका 6 किलो होना चाहिए। सबसे पहले आपने बरगे बांसा को पानी के अंदर भिगो देना है, 12 घंटे के लिए ये पड़ा रहे। उसके बाद आपने इसका जोशांदा तैयार करना है, यानी कि इसको उबालना है। आपने इतना उबालना है कि पानी आधा रह जाए, 3 किलो पानी रह जाए। जब आपका पानी 3 किलो रह जाएगा तो आप चीनी शामिल करेंगे और शरबत तैयार करेंगे। शरबत तैयार करने की वीडियो जो है वो साथ ही लगाई जाएगी, आप इसी वीडियो के अंदर ही मालूमात आप दोस्तों को दे रहा हूँ। जब आपका शरबत तैयार हो जाएगा उस वक़्त आप इसमें फिलफिल दराज शामिल करेंगे। आपने तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल कमाल हिकमत को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें और वीडियो को शेयर कर दें, ताकि हमारा जो मोहब्बतों का ये सिलसिला है ये चलता रहे अल्लाह पाक के हुक्म से। फ़ायदे की तरफ आते हैं तो जो इसके फ़ायदे हैं शरबत के, ये इस मौसम का बेहतरीन शरबत है, क्योंकि इस वक्त चल रहा है नज़ला ज़ुकाम, खांसी, एलर्जी, दमा ये चल रहा है। तो ये शरबत लाजमी बनाएं। हमारे जो दोस्त हुक्मा हैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि इस शरबत को लाजमी बनाकर अपने मतलब की ज़ीनत बनाएं। आम अफराद भी बना सकते हैं, इसमें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है। बेहतरीन और लाजवाब शरबत है ये शरबत। नज़ला ज़ुकाम, खांसी, एलर्जी, दमा और इसके अलावा खून से पैदाशुदा जो अमराज होते हैं, ख़राबी खून से पैदाशुदा, उनके ऊपर काम करता है। बेहतरीन और मुजरब हमारा नुस्खा है ये। मतलब का मिकदार खुराक जो है ये बड़ों के लिए 4 से 5 दफ़ा दिन में 1 से 2 चम्मच है। बच्चों को उम्र के हिसाब से देते हैं, दिन में 3 बार। खाने से पहले ले लें या बाद में ले लें, किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बेहतरीन और मुजरब नुस्खा है, लाजमी बनाएं अपने घर में और बाज़ारी शरबतों से जान छुड़ाएं अपनी। ये हमारा जो है जोशांदा तैयार हो चुका है। ये साफ़ी हमारा जो जोशांदा बना है और इसमें से ये हमारा जो खाम मटेरियल जोशांदा बनने के बाद हमने इसको छान लिया है, भून लिया है और अब हम इसका जो वो कमाम तैयार करेंगे, यानी कि शरबत बनाएंगे। जी हमारा जो जोशांदा है ये दोबारा गर्म हो गया है। भुनने के बाद हमने इसको दोबारा फिर आग पे रखा था, तो ये गर्म हो गया है। अब हम इसमें चीनी शामिल करेंगे। चीनी की मिकदार आपने अपने हिसाब से रखनी है, जो आपको बताई गई है। हमने क्योंकि ज़्यादा बनाना होता है इसलिए इसमें ज़्यादा रख रहे हैं। अच्छा, अब आप चीनी को इसमें मिक्स करेंगे और जब ऊपर ढक्कन देंगे, जब एक उबाल आ जाएगा तो उस वक़्त आप इसमें ये 7 नींबू ये शामिल करेंगे, ताकि जो मैल वगैरह होगी शरबत की वो ऊपर आती रहे। और इसका कवाम बनाएंगे, कवाम बना के शरबत तैयार करेंगे। शरबत बरगे बांसा जो है हमारा तैयार हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। बेहतरीन हमारा मतलब का ये शरबत। अब हम इसमें 7 लुबान शामिल करेंगे। हल्का सा गर्म रह गया है। 7 लुबान इसमें 1 ग्राम फ़ी बोतल के हिसाब से है। और उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे ये फिलफिल दराज बारीक ग्राइंड की हुई है। इसको छानने के बाद हमने शामिल करना है। उसके बाद फिर पैकिंग होगी बोतलों में।